Hi guys, welcome and welcome back to my channel. It's Sheetal. In today's video, we are going to achieve this look. Let's see कि ये बहुत ज़्यादा challenging video होने वाली है मेरे लिए because मैंने कभी भी बंगाली makeup नहीं करा है and ये बंगाली bridal makeup है and एक और चीज़ it have so many views like not one, not two, not three. It have more than 1 crore views, guys. 1 crore से ज़्यादा views आया. I mean, wow. That means ये video बहुत ही ज़्यादा लोगों को पसंद आई है. तो इसका makeup भी बहुत ज़्यादा interesting होगा. तो let's start it. Before starting, अगर आप मेरे channel पे नए हो, तो hi, I'm Sheetal. I make a video on fashion, beauty and skin care and lifestyle. So आप लोगों को ना काफी ज़्यादा interesting and useful video मिल जाएगी. तो Make sure you subscribe my channel and आप लोगों को बहुत मजा आने वाला है तो let's start it. Starting with the base makeup and he is using a MAC stroke cream. But I don't have a stroke cream, तो हम ऐसे ही normal cream लगा लेते हैं. So I am following this tutorial with the channel of makeup artist Kumbhresh and John and they are doing really a very good work. मतलब makeup artist है, काफी ज़्यादा practice है उन लोगों को already. But still, so I don't have a strobe cream. मैंने starting में ही disaster कर दिया. Like wow, Sheetal, you are amazing. Look at my skin. Still shining. Guys, मुझे ना just याद आया कि bridal makeup कर रहे हैं without red. Like ये orange है, but still red तो पहन लेते हैं. So let's do. I'm back and look at me. I think this red color look good on me. What do you think? What do you think? What do you think? Comment below. We have to mold our eyebrows like this. Wow. Chalo start karte hain apni eyebrows ko. Look at the difference. Abhi aur karna padega, I guess. Eyebrows, matlab eyebrows ekdam defined honi chahiye. स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, इंडिपेंडेंट होनी चाहिए. फेस पे सिर्फ आईब्रोज ही दिखनी चाहिए. इतने अच्छे से उसे डिफाइन करना है, एकदम मेन फीचर आईब्रोज को बना देना है. एंड मुझे लगता भी है कि बंगाली मेकअप में ना सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट ना आईज होती हैं, एकदम ऐसे मस्त. सो लेट्स डू एंड मेक देम स्ट्रॉन्ग Independent. So guys, eyebrows हो गई है हमारी. Now we are doing a cleaning the eyebrows with the help of concealer. So let's do this. So guys, जितने भी product मैं use कर रही हूँ ना, वो आप लोगों को मिल जाएगा already description में. तो हाँ, and बहुत सारा concealer लगाना है, like एकदम finish करना है अपने eyebrow को, clean कर देना है जितना भी side में लगा है. Wow, Sheetal, you're doing nice. थोड़ा और लगा. I think मेरे को stick concealer use करना चाहिए. So बहुत सारा concealer apply कर लिया. I think बहुत ज़्यादा है ये मेरे according. I never apply that much concealer, so let's blend it. और इसे blend करने में बहुत ज़्यादा time लगेगा because it's too much for me. तो जल्दी जल्दी blend करते हैं. I think जितना concealer यहाँ apply करा है ना, ये पूरे मैं face पे apply कर देती हूँ. और like foundation, so blend करते हैं. Let's blend it, blend it, blend. For eyes, they are using a Huda Beauty Rose Gold Dust Palette and there is a Rose Gold Palette. So guys, I don't have these palette. I'm using my own palette जो मेरे पे है already. And मैंने ना अपने सारे products का भी link अपने description में दिया है. And अगर आप लोगों को ये वाले link चाहिए जो उन्होंने use करा है, तो आप check out कर सकते हो उनकी video. And उन्होंने description में like starting से सारे links provide करे हैं. Look at this. So you have to check out. Trending हो गई है हमारी. जितना efforts मैं इन videos में लगाती हूँ, इतना मैंने पढ़ाई में ध्यान दिया होता ना, IAS YAS होती मैं भी. चलो कोई नहीं, अब यही कर लेते हैं, कुछ तो बचा नहीं है करने के लिए. So now,
अब हम करेंगे अपनी आई शैडो, जो मेरे को बहुत ज्यादा मतलब प्रोमिनेंट फीचर लग रहा है पूरे इस बंगाली मेकअप का. लेट्स सी एंड स्टार्ट विद आई शैडो. आई एम यूजिंग सेम पैलेट जो मेरे पास कलर बोर्ड की. सो एड सम ऑरेंज इन क्रीज. आप लोग ऑलरेडी वीडियो में भी देख रहे हो, ऑरेंज कलर को हम अपनी क्रीज पर लगाएंगे एंड देन उसे ब्लेंड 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 करेंगे. लेफ्ट राइट करते जाएंगे करते जाएंगे करते जाएंगे करते जाएंगे जब तक करेंगे जब तक हमारा मन करेगा, क्योंकि हमें कोई रोकने वाला तो है नहीं. They are adding something pink, जो कि मैंने ऑलरेडी एड कर लिया है. जस्ट आपको क्या करना है कि इसे ब्लेंड करना है, जस्ट लेफ्ट राइट करना है कि जस्ट अपने जो आउटर कॉर्नर है उनको डार्क करना है लाइक डार्क ब्राउन कलर से. तो मैं भी ये डार्क ब्राउन कलर ले रही हूँ. okay, बस उसे थोड़ा सा ऐसे ऐसे. सो गाइस दोनों साइड में ना ऑलरेडी मैंने ब्राउन कलर लगा दिया, लेकिन इतने में ये लोग नहीं रुके. अब भी इस पे और डार्क करना है लाइक दे आर अप्लाइंग सम ब्लैक आई शैडो. सो ब्लैक आई शैडो नहीं है मेरे पास, लाइक दिस है एंड इसमें कुछ भी ब्लैक आई शैडो नहीं है. मेरे को लगता है कम पड़ गई. आई शुड बाय समथिंग न्यू. पक्का मैं खरीदने वाली हूँ, चिंता मत करो. तो मैं ब्लैक कलर इसमें से ले लेती हूँ, ये वाला ब्लैक. सो लेट्स अप्लाई इट. अब मेरा फेवरेट पार्ट है लाइक सम सिमर. तो आई थिंक कुछ पिंक कलर का सिमर टाइप लगाया है इन्होंने. तो आई एम यूजिंग दिस पैलेट और मैं समझ नहीं आ रहा, तो मैं ये वाला लगा लेती हूँ लाइक दिस हैव सिमर. लुक एट दिस एंड इट हैव मोर सिमर. तो ज्यादा पिंक हो गया ये. आई थिंक दिस इज द करेक्ट कलर. एक और सिमर ऐड होगा ग्रीन कलर का. आई डोंट लाइक ग्रीन. सो एट द सेंटर ऑफ आईलिड दे आर अप्लाइंग समथिंग ग्रीन लाइक टर्कोइज ग्रीन टाइप. तो मेरे ना समझ नहीं आ रहा मैं कौन सा यूज करूं एंड उसमें थोड़ी शाइनिंग भी थी, बट ये बहुत ज्यादा हो जाएगा. लुक एट दिस, बहुत ज्यादा पॉप ऑफ कलर है. बट स्टिल आई एम अप्लाइंग एंड अगर अच्छा नहीं होगा तो हट भी नहीं सकता, कुछ नहीं हो सकता फिर तो. मम्मी सो फार अभी तक मेरे को तो ये अच्छा नहीं लग रहा, सच बता रही हूँ. I don't like it. But अब जो होने वाला है like they are adding some golden shimmer. So I think वो थोड़ा refine कर देगा eyes को और it's looking nice. So let's add some golden slowly slowly like inner corner से ऐसे. तो इसके बाद हमें आईलाइनर लगाना है एंड आईलाइनर बहुत ज्यादा क्लोज होगा लाइक यहाँ तक ही होगा. जो उसके विंग्स होंगे पूरे क्लोज होंगे आईब्रोज से. तो ऐसे लगाना है. तो लेट्स अप्लाई आईलाइनर फर्स्ट. नॉट बैड. पहले मैं चाय पी लेती हूँ. So eye makeup is done guys and look at my eyes, it's look nice I guess. So add some cream, not some cream, बहुत ज़्यादा cream लगाई है उन्होंने. And cream के बाद हम करेंगे color correcting and क्योंकि we have same skin tone like इसमें जो bride है उनका भी मेरा जैसा skin tone है. तो ये जो डार्क एरिया है उस साइड में मेरे को ऑरेंज कलर करेक्टर लगाना है. अप्लाई कलर करेक्टर एंड मैं इस पर देख के लगाती हूँ, आप लोग देख लीजिए. तो पूरा फेस ऑरेंज ऑरेंज हो गया. आई थिंक दिस इज अ इम्पोर्टेंट स्टेप आई गेस, क्योंकि मैंने हर एक
मेकअप आर्टिस्ट को करते हुए देखा है, तो कलर करेक्टिंग बहुत इम्पोर्टेंट होता है। सो यस, जितने भी स्पॉट थे, डार्क एरिया था, मैंने सब पे ऑरेंज कलर करेक्टर लगा दिया है एंड मैं जल्दी से इसे ब्लेंड कर देती हूँ। मेरा येलो येलो हो गया थोड़ा थोड़ा फेस, है ना। चलो ये भी हो गया। अब हमें क्या करना है, फुल कवरेज फाउंडेशन लगाना है। तो यस, लेट्स अप्लाई इट। इतना फाउंडेशन मैं लाइफ में कभी नहीं लगाती जितना आज लगाया। मुझे लगा है आज मैंने सबसे ज्यादा फाउंडेशन में नहाई ली, लेकिन ये इतना नहीं है। लाइक इसके बाद और भी फाउंडेशन लगेगा, लेकिन देखना आप लोग, बहुत मजा आएगा। डोंट फॉरगेट योर नेक, नहीं तो ये इंडिया लगेगा, ये पाकिस्तान। समझे या समझाएं? ओह गॉड, लुक एट माय फेस, डिंग डिंग, सिर्फ मेरे दांत चपक रहे। लुक सो फनी। ऑलमोस्ट पूरे फेस को कवर कर दिया है। नाउ मैं ब्यूटी ब्लेंडर से टैप टैप करके अपने जो फाउंडेशन है उसको सेट करेंगे। गाइस, आई हैव अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि फाउंडेशन के बाद क्या आता है, लाइक क्या लगाना चाहिए हमें? ब्लश? नो। पाउडर? नो। कॉन्टो? नो। तो क्या लगाना चाहिए? अगेन फाउंडेशन। कौन रोकेगा हमें? लाइक हम तो लगाएंगे, वी मेक अ रूल। सो लेट्स अप्लाई इट अगेन, एंड फाउंडेशन भी दूसरा होना चाहिए। सो यस, नाउ आई एम यूजिंग अ फिटमी का फाउंडेशन। अब मेरे फेस का कलर देखो एंड मेरे हाथ का। Almost done. Guys, मैं ना आपको एक बात बताना चाहती हूँ। Like हमने starting इससे करी थी and look at me, very different people. What do you think? चलो जल्दी से है ना, आप क्या करते हैं, इस flat face को थोड़ा shape देते हैं by contouring. Then they have very different technique to applying a contour. तो उन्होंने ना पहले एक triangle बनाया ऐसे cheekbone के यहाँ पे, सेम तरीके से हम लोग करेंगे, अच्छे से सेम वे से करेंगे। लुक एट हिम, ओके डन, सेम वे से साइड। ओके डन एंड लोअर। क्रीम चला दो, डिंग डिंग। ओके डन एंड आई थिंक दे आल्सो अप्लाई हियर। और नोज कॉन्टोर भी करा था उन्होंने, तो हम यहाँ पे भी एक स्ट्रेट लाइन करेंगे ऐसे, फिर यहाँ पे भी ऐसे। यस, आई थिंक इट्स इनफ। सो नाउ वी आर डूइंग मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट, क्या? ब्लेंडिंग। ओह नो, लुक एट दिस, नाइस। नाउ दिस ब्लेंड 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 ब्लेंड। नाउ आई एम एडिंग सम मोर कंसीलर गाइज, लेट्स डू दिस। अंडर आई, ऐसे ही आपको ट्राइंगल बनाना है अंडर आई पर।
God for hatch. Good. This is done. I am forgetting a nose. Nose. Oh, lag ja bhai. What this? Now, हमारी सबसे important की blending. So guys, ये जो makeup है ना बहुत ज़्यादा time consuming है. Like मैं 4 बजे से कर रही हूँ एंड अभी 6 बज गए, ऑलमोस्ट 2 घंटे हो गए हैं करते करते. तो थोड़ा बहुत तो मैं सब वीडियो भी बना रही हूँ, शायद 1.5 घंटे मान लेते हैं, लेकिन फिर भी इट्स टू मच टाइम कंज्यूमिंग. इसीलिए ब्राइड्स वगैरह को इतना ज़्यादा टाइम लगता है ना तैयार होने में, 2-3 घंटे. और आई एम ऑल्सो नॉट प्रोफेशनल माइट भी, इसलिए थोड़ा और ज़्यादा टाइम लग रहा है. आई डोंट नो वॉट इज इट, बट स्टिल मैं एंड तक करूँगी. रिजल्ट माइट बी नॉट सेम क्योंकि आई एम नॉट अ प्रोफेशनल, दैट्स वाई. बट मैंने ना सारे स्टेप फॉलो करे हैं जो उस वीडियो में फॉलो करे गए हैं, सो आई गेस मतलब थोड़ा बहुत सिमिलर तो होना चाहिए. So now we are doing some baking because it's important. Let's apply some powder. Under eye पे बहुत सारा पाउडर लगाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा कंसीलर लगा है. Okay. So जब तक under eye bake हो रही है हम पूरे फेस पे हल्का सा पाउडर लगाते हैं एंड उसे पूरा सेट कर लेते हैं. अंडर आई मेकअप रह रहा है, लाइक आई काजल लगाना है, देन ये वाला जो पिंक कलर मैंने क्रीज पे लगाया था सेम कलर को हल्का हल्का नीचे लगाना है एंड उसके साथ मर्ज कर देना है, उससे काफी अच्छा इफेक्ट आ जाएगा. सेम करा है वीडियो में भी, तो लेट्स डू इट. काजल वगैरह मैंने ऑलरेडी पहले ही जब आई मेकअप कर रहे थे तब लगा लिया था, तो यही कर रहा हूँ. बेकिंग इज डन गाइज, जितना भी एक्सेस पाउडर है अब मैं उसे है ना पूरा हटा दूंगी ब्रश से. एंड आई एम एट द एंड राइट नाउ क्योंकि जस्ट 2-3 स्टेप रह रहे हैं फिर पूरा मेकअप हो जाएगा, इस वजह से मैं खुश हो रही थी. एंड राइट नाउ आई एम डूइंग अ वॉइस ओवर जस्ट बिकॉज कि मैं ना मतलब मैंने सोचा कि लेट्स डू वॉइस ओवर आफ्टर दैट. मैंने चाय वगैरह ली, उसके बाद मम्मा ने बुला लिया था. एंड राइट नाउ आई एम डूइंग अ ब्लश एंड ब्लश इज माई फेवरेट एंड आई एम यूजिंग अ स्विस ब्यूटी ब्लश पैलेट और ये काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में है. एंड राइट नाउ आई एम डूइंग अ कॉन्टोरिंग. तो कॉन्टोरिंग ना ऑलरेडी हमने आप लोगों ने देखा था, हम लोगों ने ऑलरेडी लिक्विड कॉन्टोर से क्रीम कॉन्टोर से कर लिया था, लेकिन हर एक स्टेप 2-2 बार कंटिन्यू करा, इवन फाउंडेशन भी 2 बार करा, तो हम ये क्यों ना 2 बार करें. तो ये ब्रॉन्जर करने के बाद आई एम अप्लाइंग अ लिपस्टिक और मेरे को बाद में याद आता है कि यार मैंने तो हाईलाइटर नहीं लगाया, तो बाद में हाईलाइटर लगाऊंगी. पहले मैंने लिप लाइनर लगाया, लिप को लाइन करा, अपनी जो मेन एंडिंग लाइन होती है उसी को लेके पूरा लाइन कर दिया एंड उसके बाद रेड लिपस्टिक अप्लाई करी क्योंकि वीडियो में भी रेड लिपस्टिक ही अप्लाई करा था. एंड Look at me. Really, I am impressed, guys. Literally, I am impressed कि मैंने कराई ये मेकअप. And after that, मैंने हाईलाइटर लगाया क्योंकि मुझे बाद में याद आया कि नोज़ की टिप पे एंड आईब्रोज के ऊपर एंड जितने भी हाई पॉइंट्स होते हैं ना उन सारी जगह पे मैंने वो लगा दिया ऑलरेडी, ठीक है, हाईलाइटर. एंड इसके बाद आई एम रेडी जस्ट लाइक दिस. एंड मेरे को कोई लहंगा वहंगा पहना दो एंड थोड़ी ज्वेलरी पहना दो, लिटरली आई एम लुक लाइक अ ब्राइड. एंड बहुत ज़्यादा प्राउड फील हो रहा था कि मैंने किया है भाई ये मेकअप. देखो इतनी सारी मेहनत करने के बाद लाइक 3-3.5 घंटे तक पूरा मेकअप देखा समझा फिर करा एंड इट्स लुक अमेजिंग. सो आई एम
लाइक मैंने कुछ ज्वेलरी ऐड कर ली जो मेरे पास अवेलेबल थी एंड दिस इज माय फाइनल लुक. आई होप यू गाइस लाइक इट. हायो मेरे डाटे और बाकी न जमिया खिलौने ले जानिया है फाइनल लुक. आई होप आप लोगों को पसंद आएगा. एंड गाइस काफी ज्यादा एफर्ट लगे हैं इस वीडियो को बनाने में. लाइक मैंने तो मजे मजे में स्टार्ट करा था चैलेंज को एंड राइट नाउ इट्स 7 o'clock. शाम को 4 बजे से स्टार्ट करा था एंड 7 बज गए इस पूरे लुक को अचीव करने में. बिकॉज बहुत ज़्यादा इसमें बहुत ज़्यादा स्टेप थे इस मेकअप को अचीव करने में एंड इट्स लुकिंग अमेजिंग. लाइक लिटरली एक ब्राइडल मेकअप जैसा ही टर्न आउट हुआ है मेरे ऊपर भी. लाइक मैं एक अच्छी सी बर्न कर लूँ, हेयर स्टाइल कर लूँ एंड अच्छा सा लहंगा पहन लूँ, आई एम लुक लाइक अ ब्राइडल नो डाउट. एंड इट्स लुक अमेजिंग ऑन मी ऑल्सो. तो आई होप मेरे अकॉर्डिंग तो ठीक हुआ क्योंकि फर्स्ट टाइम मैंने कोई ब्राइडल मेकअप करा है एंड वो इतना अमेजिंग टर्न आउट हुआ है. लाइक वाओ फॉर मी. सो अगर आप लोगों को भी अच्छा लगता है लाइक करिए, शेयर करिए एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब. बिकॉज आप लोग सब्सक्राइब करेंगे थोड़ा सा मोटिवेशन आएगा. डोंट फॉरगेट टू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम क्योंकि काफी ज्यादा अमेजिंग कॉन्टेंट मैं इंस्टाग्राम पे डालती रहती हूँ. क्योंकि इंस्टाग्राम पे मैं शायद इससे ज़्यादा एक्टिव हूँ तो वहाँ पे आपको ना पहले जल्दी अपडेट मिल जाएंगे अकॉर्डिंग टू यूट्यूब. क्योंकि इसमें लॉन्ग फॉर्मेट में वीडियो आती है एंड वहाँ पे थोड़ी शॉर्ट फॉर्मेट में आती है तो जल्दी मिल जाएंगे. तो जल्दी से जाके इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लीजिए. एंड ये मेकअप तो आप लोगों ने देख लिया एंड आपको पसंद भी आया नहीं आया ठीक है, लेकिन अगर आप लिटरली एज अ ब्राइड बन के तो नहीं जाओगे. इतना हैवी मेकअप करके तो कहीं पार्टी वियर में या कोई फंक्शन में आप नहीं कर सकते क्योंकि इन जनरल अच्छा भी नहीं लगता इतना हैवी मेकअप. एज अ ब्राइड का मेकअप है तो ब्राइड का ही रहना चाहिए. तो अगर आप चाहते एकदम पार्टी वियर एंड वेडिंग में एज अ गेस्ट आप वियर करके जाएं या फिर दिवाली पे आप लोग वियर करें तो आप मेरी ये वाली वीडियो चेकआउट कर सकते हैं. बिकॉज इसमें जो मेकअप करा है एकदम सटल्ड मेकअप है. यू गाइज लव दिस बिकॉज इट्स इजी एंड ब्रीजी. चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय टाटा टेक केयर.